बार बार आप अपना गला क्लियर करते रहते हैं और लगता है बस ये एक आदत है, लेकिन रुकिए, ये एसिड रिफ्लेक्स का एक हिडन साइन हो सकता है। जब स्टमक का एसिड ऊपर थ्रोट तक आ जाता है तो थ्रोट इरिटेट होने लगता है और बॉडी ऑटोमेटिकली गला साफ करने लगती है। इस कंडीशन को हम कहते हैं साइलेंट एसिड रिफ्लक्स, क्योंकि इसमें हार्ड बर्न नहीं होता, जलन नहीं होती, लेकिन बाकी सिम्टम्स होते हैं। कॉन्स्टेंटली हम अपना गला साफ करते रहते हैं, आवाज़ भारी लगने लगती है, गले में कुछ फंसा हुआ महसूस होने लगता है। सुबह ये ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसके लिए क्या करें? सबसे पहले अपना लाइफस्टाइल चेंज करें। रात को सोने से 2-3 घंटे पहले खाना बंद कर दीजिए। स्पाइसी, ऑयली, फ्राइड फूड कम से कम रखिए। चाय, कॉफ़ी, स्मोकिंग, अल्कोहल अवॉइड करें। खाने के बाद तुरंत ना लेट जाएं, थोड़ा चलें। सोते वक्त हेड को थोड़ा एलिवेटेड रखें। पानी ज़्यादा पिएं। वेट कंट्रोल में रखें। अगर ये सिम्टम्स रोज़ हो रहे हैं तो इग्नोर ना करें, ईएनटी या गैस्ट्रो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें।